आज मैं आई हूँ यहाँ पर पहाड़ों की एक सबसे खास सब्जी को लेने, जिसे कुछ जगहों पर बिच्छू बूटी भी कहा जाता है, पर हमारे यहाँ तो इसको भाबर कहा जाता है। इसमें होते हैं कांटे, इसीलिए निकालेंगे हम इसे इस चिमटे से, क्योंकि अगर गलती से भी ये कांटे चुभ गए स्किन पर तो हो जाते हैं वहाँ पर फफोले। मैं भाबर तोड़ ही रही थी कि मुझे देख रहे हैं ऊपर से भाई जी और मंद मंद मुस्कुरा भी रहे हैं, और साथ में है हैप्पी जी। तो भाबर को 2-4 बार पानी से धोकर हम इसे डाल देते हैं प्रेशर कुकर में पकाने के लिए, और साथ में डालते हैं थोड़े से चावल। 2-3 सीटी आने के बाद भाबर का हाल कुछ इस प्रकार है। अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा आटा और थोड़ा पानी, उसके बाद इसे खूब पकाएंगे और फिर इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए थोड़ा सा डालेंगे इसमें दूध, और हमारा भाबर बनके है तैयार। तो आप भी कभी ट्राई जरूर कीजिएगा।